धूप से भरे जंगल में लियो नाम का एक ताकतवर शेर रहता था, लेकिन उसका एक अनोखा रहस्य था। वह तेज आवाजों से डरता था। बादल गरजते तो वह छिप जाता और पटाखों की आवाज से झाड़ियों के पीछे भाग जाता। एक दिन भयंकर तूफान आया। सारे जानवर डर गए और उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि कहाँ जाएं। डरते हुए भी लियो आगे बढ़ा। उसने जोर से नहीं बल्कि हिम्मत से दहाड़ लगाई। सभी जानवर उसके पीछे पीछे सुरक्षित जगह पहुंच गए। लियो समझ गया, बहादुरी का मतलब डर न होना नहीं, बल्कि डर के बावजूद दूसरों की मदद करना है।